गुरु टाइपिंग सरकारी नौकरी के लिए टाइपिंग की सबसे स्मार्ट और सबसे सस्ती तैयारी। क्या टाइपिंग टेस्ट आपकी सरकारी नौकरी के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट बन रहा है? क्योंकि आज के समय में दिल्ली पुलिस HCM, BSF HCM, DSSB, CRPF, RRB, NTPC जैसे सभी एग्जाम्स में टाइपिंग टेस्ट को क्वालिफाई करना जरूरी हो गया है। लेकिन सही प्रैक्टिस ना होने की वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स यहीं पर रुक जाते हैं। यहीं पर गुरु टाइपिंग आपकी मदद करता है। यहाँ आपको मिलते हैं 100 से ज़्यादा प्रैक्टिस टेस्ट्स, बिल्कुल रियल एग्ज़ाम जैसा माहौल, जिससे आप घर बैठे ही असली एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, हमारा AI टाइपिंग कोच आपकी गलतियां पहचानता है, आपकी स्पीड बढ़ाता है और आपको हर दिन पहले से बेहतर बनाता है। और हर टेस्ट के बाद आपको मिलता है एक डिटेल्ड रिपोर्ट, जिसमें नेट WPM, एक्यूरेसी और वीक वर्ड्स एनालाइज होते हैं, ताकि आपको साफ पता चल सके आपको कहाँ सुधार करना है। मतलब प्रिपरेशन भी स्मार्ट और इम्प्रूवमेंट भी फास्ट। तो अगर आप सच में अपनी टाइपिंग स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हो और सरकारी नौकरी का सपना पूरा करना चाहते हो, तो आज ही जाएं gurutyping.online पर और अपनी प्रिपरेशन शुरू करें।